दूर स्कूल की घंटी गूंजती है, जो उनके आसपास की दुनिया की एक स्पष्ट याद दिलाती है। फिर भी वे अपनी जगह पर जमे रहते हैं। एक क्षण की शांत भेद्यता में अर्जुन चुप्पी तोड़ता है। रीवा, मुझे माफ करना। उसके शब्द हवा में लटके हुए हैं। उनके बीच एक नाजुक पुल, स्कूल की घंटी की गूंज के बीच। रीवा चुपचाप खड़ी है। अर्जुन की हार्दिक माफी सुनते हुए उसका भाव समझना मुश्किल है। स्कूल के मैदान की जीवंत अराजकता के बीच रीवा अर्जुन का सामना करती है। धूप उनके चेहरों पर क्षणिक छाया डालती है। अनकहे शब्दों का भार भारी है, क्योंकि रीवा घोषणा करती है, मैं तुम्हें माफ करती हूं अर्जुन। वह अपनी मांग की गंभीरता के साथ कहती हैं, लेकिन तुम्हें फिर कभी ऐसा नहीं करना चाहिए। अर्जुन ध्यान से सुनता है, रीवा की माफी और चेतावनी को संसाधित करते हुए। उसके चेहरे पर धब्बेदार धूप नाच रही है। उनके चारों ओर छात्र आनंदपूर्वक चल रहे गहन आदान प्रदान से अनजान हैं। उनकी हंसी हवा में गूंज रही है। खुला आसमान के नीचे गांव का मेला जीवन से भरपूर है। रंगों का एक बहुरूप दर्शक और गूंजती हंसी। रेवा और समीर खुशी से चमकते हुए जीवंत भीड़ के बीच हाथ में हाथ डालकर चलते हैं। वे एक आनंदमय क्षण साझा करते हैं। उनकी हंसी मेले की हंसमुख सिम्फनी के साथ मिल जाती है। उनके चेहरे चमकते हैं, जो जीवंत अराजकता के बीच एक साथ होने की शुद्ध खुशी को दर्शाते हैं। एक दूसरे की संगति में खोए हुए व्यस्त मेला उनके संपूर्ण दिन के लिए एक पृष्ठभूमि में बदल जाता है। स्कूल के मैदान की धूसर धूप में रीवा और समीर एक जीवंत चर्चा में लगे हुए हैं। उनके चेहरे आशावाद से चमक रहे हैं। रीवा की आवाज दृढ़ संकल्प के साथ उठती है, हमें अब अपनी उच्च शिक्षा की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। समीर उत्साह से चमकती आंखों से जवाब देता है, हाँ, और यह भी योजना बनाते हैं कि हम कॉलेज के लिए कहां जाना चाहते हैं। उनकी चर्चा जारी है। प्रत्येक शब्द पेड़ों के छत्र के नीचे उनकी भविष्य की आकांक्षाओं का एक जीवंत चित्र चित्रित करता है। गांव की सड़क दूरी में फैली हुई है, क्योंकि सूरज अपनी ढलान शुरू करता है, जो आकाश को गोधूली के रंगों में रंगता है। रीवा और समीर एक साथ चलते हैं। उनके आंकड़े फीके प्रकाश के खिलाफ सिलहूट होते हैं। उनके कदम तालमेल में पड़ते हैं। एक मौन लय उनके बीच अनकहे भावों की गूंज। लंबी छायाएं खिंचती और विकृत होती हैं, मानो धरती ही उन्हें गले लगाने के लिए आगे बढ़ रही हो। हवा ठंडी हो जाती है, दिन के अंत की फुसफुसाहटें लिए हुए, जैसे वे अपनी यात्रा जारी रखते हैं। जैसे जैसे शाम ढलती है, रीवा और समीर डूबते सूरज की गर्मजोशी से नहाए हुए शांत नदी के किनारे पर सुकून